लावा इतना ज्यादा गर्म होता है कि बस उसे हल्का सा छूने पर आपकी चीखें निकल जाएगी। वोल्केनो से बाहर निकला लावा 600 डिग्री सेल्सियस होता है और क्रेटर के पास 1200 डिग्री सेल्सियस तक। थोड़ा सा भी लावा पानी में डालोगे तो पानी तुरंत उबलने लगेगा और कई बार कुछ क्रेटर्स ऊपर से शांत दिखते हैं, पर सिर्फ ऊपर से, क्योंकि जब आप उसके ऊपर कुछ फेंकोगे तो वो तुरंत बबल करने लगते हैं।